अस्सलाम वालेकुम गाइस, ये हमारी बिल्ली इसने बच्चे दिए हैं। हाय किस क्या तू ब्लॉग बनाता है? गाइस ये देखें कॉफी। गाइस ये देखें ब्लैक रंग का बच्चा, ये देखें कितना प्यारा, इसकी आंखें देखें आप। गाइस ये देखें ब्राउन भी है, वाइट भी है, दो वाइट हैं। ये देखें, ये इसकी माँ है, इसका नाम कॉफ़ी है। किसी ने ख़रीदने हो तो बताएं। ये देखें, ये देखें गाइस, ये देखें गाइस, ये देखें गाइस, ये देखें 5 बच्चे हैं इस बिल्ली के। गाइस एक काली बिल्ली है। गाइस किसी ने लेने हो तो बताएं। गाइस ये ब्लैक है, पर्शियन बिल्ली है, पर्शियन बिल्ली के बच्चे हैं देखें। गाइस ये भी है एक ब्राउन बच्चा।